हमारे ज्ञान भाई का एक्सीडेंट करने वाला मिल गया। जी हाँ गाइस, जिस बंदे ने हमारे ज्ञान भाई की गाड़ी को ठोकर मारकर उनका एक्सीडेंट किया था वो पकड़ा गया और हमारे ज्ञान भाई उसके ऊपर पुलिस केस करने वाले हैं, क्योंकि उसकी वजह से हमारे ज्ञान भाई का एक पैर उनकी शरीर से अलग हो गया है। और ये बात मैं ऐसे ही हवे में नहीं बोल रहा हूँ, खुद हमारे ज्ञान भाई ने अपनी वीडियो में बताया है। तो एक्सीडेंट करने वाले क्रिमिनल का फेस देखने से पहले जो बंदा हमारे ज्ञान भाई को दिल से सपोर्ट करता है सिर्फ वही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा। तो क्रिमिनल का फेस दिखाने के लिए मुझे परमिशन नहीं है, लेकिन हमारे ज्ञान भाई जल्दी उसके ऊपर एक वीडियो लाने वाले हैं।